ବର୍ଷାରେ ଭାଙ୍ଗିଲା ନଦୀ ବନ୍ଧ 2000 ଏକର ଚାଷ ଜମି ଜଳମଗ୍ନ ପାଣି ଘେରରେ 3 ଗାଁ। शुक्रवार दिन मोरडा रासगोविंदपुर अंचल होइतिबा प्रबल वर्षार परिणामर करुण परिस्थिति देखा मिली मयूरभंज जिला रासगोविंदपुर ब्लॉक अधीन जंभीरा नदीर बड़ामपुर नदी आड़ीबंध भांगी 2000 एकर चाष जमी जलमग्न होइछि। फल चाषी चाष जमी लगाइथिबा तली व्यापक क्षतिग्रस्त होइछि। सेपरि उक्त ब्लॉक अधीन स्थान माणिदा पंचायतर डुइलीपुरा पिंगुली पद्मतोलिया ग्राम पाणीघेर 500 ऊर्ध्व लोकों जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ी। अन्यपक्षे प्रशासन पक्षर उद्धार कार्य जोरसोर चलता देखा मिली। मयूरभंज शिवशंकर माना रिपोर्ट, नारद न्यूज ओडिया।